गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने लगे हैं फ्रिज मैग्नेट्स। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा कोई भी वेस्ट कार्डबोर्ड। जैसे मैं ये जो मैट्री का ये मैंने ऑलरेडी 2 काट रखे हैं, तो यहाँ से मैं एक और काट लूँगी। सो गाइस, मैं यहाँ पे कंपास यूज़ कर रही हूँ टू मेक अ सर्कल। तो आप भी यहाँ पे अपनी मेजरमेंट्स के हिसाब से सर्कल बना ले। जो भी आपका कार्डबोर्ड है, हमें सर्कल चाहिए, आप किसी भी मेजरमेंट का बना सकते हैं। तो गाइस, मैंने यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसको काट देंगे। तो गाइस देख लीजिए, मैंने यहाँ पे एक सर्कल काट लिया है इसमें से। अब आपको क्या करना है, ग्लू एंड वाइट पेपर की हेल्प से इसकी दोनों साइड पे वाइट पेपर की कवरिंग कर देनी है, वाइट पेपर लगा देना है। जैसे मैं अब यहाँ पे देख सकते हैं मैं ग्लू कैसे लगा रही हूँ। आपने एजेस पे लगाना है और ध्यान रखना कि आपकी जो एजेस हैं वो सारी ऐसे स्मूथ हों। आपको फैला देनी है सारी ग्लू, ओके, प्रॉपर। जैसे मैंने अब यहाँ पे ग्लू लगा ली है, अब इसको आपको पेपर पे लगा देना है। और फिर यहाँ पे भी ग्लू लगा के इस पेपर को इसके ऊपर को लगा देना है। तो देखो, जैसे मैंने ऊपर लगा दी है, अब मैं इसको सारे को स्प्रेड कर दूँगी अच्छे से। और उसके बाद मैं, ध्यान रखना, प्रॉपर पेपर के ऊपर आना चाहिए ये। और मैंने ऐसे फोल्ड कर दिया और वो पूरा चिपक जाएगा अब नीचे। अभी इसको आप थोड़ी देर के लिए चिपकने देना, उसके बाद आपको इसको सीजर से काट देना है सर्कल। सो गाइस, अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोनों तरफ वाइट पेपर की कवरिंग कर दी है। अब आपको इसके ऊपर अपने कोई भी फेवरेट पेंट्स का यूज़ करके डिज़ाइन बनाना है। मैं आपको दिखाती हूँ। सो गाइस, मैं ये सारे पेंट्स का यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी मर्जी से कोई भी पेंट्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर ओनली पेस्टल, ये 3 पेस्टल शेड्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर जैसे मैंने ऑल इन वन सारे कर रहे हैं यूज़, आप भी वैसे कर सकते हैं। अब मैं आपको डिज़ाइन दिखाती हूँ इसके ऊपर कैसे बनाना है। सो आई एम यूजिंग दिस टाइप ऑफ ब्रश, यू कैन सी दिस टाइप ऑफ ब्रश आई एम यूजिंग। सो गाइज, मैं यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक्वा ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। और ये फेविक्रिल है, ये हैवी पेस्टल है। तो मैं अभी इसको यहाँ पे करने लगी, मैं आपको भी दिखाती हूँ। सो गाइज, ये देखिए मैं यहाँ पे इतना कर रही हूँ। ऐसा आप अपनी तरफ से भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मुझे ये वाला डिज़ाइन ही अच्छा लगता है, बोहो वाला। तो आप भी वो वाली सेम डिज़ाइन बना सकते हैं अगर आपके पास ये पेंट्स हैं तो। गाइस, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको कैसे बना दिया है। ऐसे ही हम आगे बनाएंगे और पैटर्न बना देते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ। सो गाइस, अब आप देख सकते हैं